हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू ऑनलाइन फोरम ऑफिशियल। तो दोस्तों आज की बड़ी अपडेट है साउथ वेस्टर्न रेलवे यानी कि SW रेलवे की तरफ से। तो दोस्तों डिपार्टमेंट ने अप्रेंटिस की वैकेंसी यहाँ पर निकाली है और दोस्तों काफ़ी बड़ी वैकेंसी होने वाली है। 900 से ज़्यादा यहाँ पर पोस्ट निकली हुई है। तो दोस्तों अगर आप अप्रेंटिस के लिए एलिजिबल हैं तो अप्लाई जरूर से करना और वीडियो को एंड तक देखना, सब कुछ डिटेल में आपसे डिस्कस करने वाला हूँ। और दोस्तों अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो अभी ये चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन जरूर ऑन कर ले ताकि आपको डेली जॉब अपडेट्स मिलते रहें। तो चलिए दोस्तों इसी के साथ वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो देखिए दोस्तों, सबसे ऊपर आपको लिखा मिल जाएगा साउथ वेस्टर्न रेलवे यानी कि SWR। अब इसके बाद आपको बताया गया कि अप्रेंटिस की यहाँ पर रिक्रूटमेंट निकाली है। साथ ही दोस्तों यहाँ पर आपको एडवर्टाइजमेंट नंबर भी देखने को मिल जाते हैं जिन्हें आप पढ़ सकते हैं। अब इसके बाद देखिए दोस्तों, अगर इंपॉर्टेंट डेट्स की बात करते हैं तो आपके रजिस्ट्रेशन सिंपली 4 अक्टूबर से शुरू होंगे और दोस्तों 3 नवंबर जो इसकी लास्ट डेट होगी, यानी कि आप 4 अक्टूबर से लेकर 3 नवंबर तक इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। अब इसके बाद अगर एप्लीकेशन फीस की बात करते हैं तो केवल जनरल OBC EWS कैंडिडेट के लिए 100 रुपया फीस रहेगी। बाकी जितने कैंडिडेट हैं यानी कि SC ST PWD या फिर फीमेल कैंडिडेट है उनकी जो फीस है वो 0 ही रहेगी। और दोस्तों ये जो फीस है ये क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड या फिर नेट बैंकिंग से पे करनी होगी। अब इसके बाद अगर एज लिमिट्स की बात करते हैं तो आपकी जो एज का कैलकुलेशन है वो 3 नवंबर को होगा। इस दिन आपकी उम्र 15 साल से लेकर 24 साल के बीच में होनी चाहिए। और दोस्तों अगर आप रिजर्व कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपको उम्र में छूट भी मिल जाएगी। साथ ही दोस्तों मैं आपको बता दूं, अगर आपको उम्र कैलकुलेशन में दिक्कत हो रही है तो इसका हमने एक वीडियो बनाया था जिसका लिंक ऊपर आपको आई बटन में मिल जाएगा। आप वहां से उस वीडियो को देख सकते हैं या फिर दोस्तों इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप वहां से उस वीडियो को चेक कर सकते हैं और अपनी एज जो है केवल मोबाइल की सहायता से कैलकुलेट कर सकते हैं। इसके बाद देखिए दोस्तों, अगर एलिजिबिलिटी यानी योग्यता की बात करते हैं तो आपके पास दोस्तों 10th का सर्टिफिकेट होना चाहिए जिसमें कम से कम 50% मार्क्स होने चाहिए। साथ ही दोस्तों आपके पास ITI का सर्टिफिकेट भी होना चाहिए। आप जिस भी ट्रेड से फिल करेंगे उस ट्रेड का आपके पास ITI का सर्टिफिकेट होना चाहिए। इसके बाद अगर टोटल वैकेंसी की बात करते हैं तो मैंने बताया था 900 से ज़्यादा यानी कि 904 यहाँ पर वैकेंसी निकली है। आप यहाँ पर डिवीजन का नाम देख सकते हैं और दोस्तों जनरल वाइज OBC SC ST में जो है टोटल वैकेंसीज का ब्रेकअप देख सकते हैं। टोटल यहाँ पर 904 वैकेंसीज का ब्रेकअप दिया हुआ है। आप अलग अलग डिवीजन में जैसे बेंगलुरु है, मसूरू है और दोस्तों यहाँ पर जो है हुबली है, टोटल वैकेंसीज का ब्रेकअप देख सकते हैं। अब इसके बाद यहाँ पर कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट्स दिए गए, जैसे सिंपली जो है आप 3 नवंबर से पहले इसके लिए अप्लाई करना होगा। और दोस्तों आपके एलिजिबिलिटी, ID प्रूफ, एड्रेस डिटेल, बेसिक डिटेल्स बिल्कुल सही और स्टिक होनी चाहिए। दोस्तों आपके फोटो साइन ID प्रूफ जो है स्कैन होकर अपलोड होंगे और फाइनल सबमिशन के बाद आपको एक प्रिंट आउट ले लेना है। तो दोस्तों ये थी पूरी जानकारी। आई होप कि आपको पसंद आई होगी। और दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक, कमेंट, शेयर जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन जरूर ऑन कर ले ताकि आपको डेली जॉब अपडेट्स मिलते रहें। साथ ही दोस्तों मैं आपको बता दूं, अगर आप इसके लिए अभी से अप्लाई करना चाहते हैं तो वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिल जाएगा, वो आप उस लिंक पर क्लिक करके इसके लिए डायरेक्ट अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रिक्रूटमेंट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।